हेलो दोस्तों, अगर आप सर्दी जुकाम खांसी से परेशान हैं तो सबसे पहले आपको बाउल में 1 गिलास पानी उबालना है। जैसे ही पानी उबलता है तो आपको अदरक का टुकड़ा डालना है, फिर आपको इलायची डालनी है, फिर आपको काली मिर्च के दाने डालने हैं। उसके बाद आपको लहसुन की 2 कलियां डालनी है। उसके बाद आपको डालना है ये तिमोर के दाने, जो पहाड़ी लोगों में काफ़ी इसका काढ़ा बनाया जाता है। इसको डालने के बाद हम इसे उबलने देंगे। जैसे ये सारी सामग्री उबलने लग जाएगी तो उसके बाद हमें हल्दी डालना है। उसके बाद हमें आधा नमक भी डाल सकते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। हल्दी को आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, उसको आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ले लिया है क्योंकि मुझे ज़्यादा खांसी हो रही है, तो इसलिए। अगर आप हल्दी का दूध नहीं पीते हैं तो आप काढ़ा बना के पी सकते हैं। इसको हम थोड़ी देर उबालने के बाद आप इसमें तुलसी के पत्ते भी डाल सकते हैं। अभी मेरे पास तुलसी के पत्ते नहीं हैं तो मैं नहीं डाल पा रही हूँ। आप इसमें नमक का टेस्ट और हल्दी को अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। इसको आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसको उबलने के बाद अब काढ़ा उबल चुका है और इसे हम छन्नी में छान लेंगे। उसके बाद आप इसे गर्मा गर्म पी सकते हैं और इसे पीने के बाद आप कंबल ओढ़ के मुंह ढक के आपको सोना है, तभी ये आप पे असर करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। थैंक यू।